वेलकम बैक स्टूडेंट्स, आई एम योर एसएसटी टीचर वंदना जोशी एंड यू आर वॉचिंग एसएसटी जून. स्टूडेंट्स, नाउ इन टूडेज वीडियो वी आर गोइंग टू स्टार्ट अव फोर्थ चैप्टर ऑफ सिविक्स दैट इज़ बेस्ड ऑन द जेंडर. द चैप्टर नेम इज़ ग्रोइंग अप एज बॉयज एंड गर्ल्स. So students, there are many topics which we will see in this chapter. So look at once in the topics which we will study in this chapter. These are, that is, introduction of the chapter. Second, students, here we will see two case studies. There are two different cases through which we will become to know the gender inequality in our society, that is growing up in Samoa in 1920, and second case study is growing up male in Madhya Pradesh in 1960s. Students, after that we will see again one story which is also showing us the discrimination and many things about the gender. And after that, students, we will see the valuing houseworks. As you know that every woman is doing householding works, so how much these works are valuable, that we will see in this topic. Then after that, students, we will see the next topic, that is lives of domestic workers. And then after that, our last topic is women's work and equality. So students, now let's see with our first part of the chapter, that is introduction of the chapter. So students, as the topic of the chapter, that is related to gender inequality, so students, this chapter will deal with some social issues as the gender inequality. So students, our understanding of gender is often based on the family and society in which we live. It leads us to think that roles played by men and women are fixed and natural. Means students, जो भी हमारा जो gender inequality का issue है, इसके बारे में हम लोगों को पहले से ही माइंडसेट होता है. कहाँ से? हमारी जो फैमिली है या फिर हमारी जहाँ जिस सोसाइटी में हम रहते हैं, वही लोग इसमें हमारा माइंडसेट करते हैं कि आपको किस तरीके से आपको अपना रोल प्ले करना है. एज़ यू नो दैट इट इज़ ऑलरेडी सेट दैट द वुमेन्स विल डू हाउस होल्डिंग वर्क्स एंड द मेल पर्सन विल डू the outside work. So it is already mindset, but you can see that now women are also doing the outside works. So students, let's see. So therefore students, what we can say, the role which are played by the child, that he is learning by his family, school and the society. यानि कि जो भी रोल प्ले बच्चा कर रहा होता है या फिर जो भी चीज़ें वो सीखता है as a male और female, वो सब कहाँ से सीखता है? अपनी family, society, schools और जहाँ पे भी वो रहता है उस आसपास के environment से सारी चीज़ें सीखता है. ओके, सो एज़ यू हैव सीन मैनी टाइम दैट वेन द स्मॉल किड्स आर प्लेइंग, I'm just giving you an example of that mindset which already set up by our society. So when the small kids are playing, what they are doing? The girls are always playing with the dolls, and they are just, if they are playing a role in a game, that they are playing only the role of the women's, those are doing householding works. Okay, and if you will see the boys, what are the games of boys? That football, cricket and so on. Okay, so here also we can see that the mindset of the child is already started by their childhood. यानी कि जो बच्चे पहले से ही बचपन से ही सीखने लगते हैं कि वो बड़े होकर क्या करने वाले हैं. ओके, दैट मीन्स जो बॉयज़ हैं वो क्या सीखते हैं कि बड़े होकर के, क्योंकि उनको बाहर के ही काम करने हैं, तो वो
उन्हीं चीज़ों को बचपन से सीखते आते हैं. एंड द गर्ल्स आर लर्निंग दैट थिंग्स दैट विच दे वॉन्ट टू डू दैट इज़ ऑलरेडी इन देयर माइंड दैट दे हैव टू डू इन देयर यंग एज. ओके, सो स्टूडेंट्स टू नो मोर अबाउट द जेंडर इक्वालिटी लेट्स सी टू केस स्टडी विच आर प्रोवाइडेड इन योर बुक. So students, if you will open the page number 45 in your civics book, you will see a case study of growing up in Samoa in the 1920s, as you can see right now in your phone screen. So students, the Samoan Iceland, it is a part of a groups of Iceland in the southern part of Pacific Ocean. So student, what is the thing in that Iceland? So students, if you will read this para, in that para it has given that whenever the childs are growing up, they are not going to school. What they have to do, they have to learn the many things which are helping to them in the household work. यानी कि वो बच्चे ऐसी चीज़ें सीखते हैं जो उनके householding work में फ़ायदा करती हैं. Like they are learning the fishing and the works related to the fishing expeditions. So students, here is a thing that if the all people are going for doing the these type of work like fishing and others, so who is taking care of the babies? तो यहाँ पर अगर सारे लोग ही फिशिंग के लिए चले जाते हैं तो बच्चों की देखभाल कौन करता है? सो स्टूडेंट, एज इट हैज़ रिटन हेयर दैट देयर मदर्स और अदर एल्डर्स नो लॉन्गर लुक्ड आफ्टर देम. सो हु इज़ टेकिंग केयर द यंग्स दोज आर मोर देन द 5 years ओल्ड. दे टुक ओवर द रिस्पॉन्सिबिलिटी बोथ बॉयज़ एंड गर्ल्स. दे लुक आफ्टर देयर यंगर सिबलिंग्स. यानी कि जो भी थोड़ा बड़े बच्चे होते हैं वो अपने छोटे भाई बहनों को घर में देखते हैं. बट बाई द टाइम अ बॉय वॉज अबाउट 9 years ओल्ड ही जॉइंड द अदर बॉयज इन लर्निंग आउटडोर. सो यहाँ पर क्या कहता है कि जब बच्चे लड़के जो हैं वो थोड़ा सा बड़े हो जाते हैं तो वो क्या करते हैं, जो अपने से थोड़े बड़े लड़के होते हैं उनके साथ जाते हैं और जो आउटडोर काम होते हैं बाहर के काम उनको सीखते हैं, लाइक फिशिंग, प्लांटिंग कोकोनट्स एंड अदर्स. ओके, एंड द गर्ल्स हैड टू कंटिन्यू लुकिंग आफ्टर स्मॉल चिल्ड्रंस. और जो गर्ल्स होती हैं वो बड़े होने पर भी वही काम करती हैं, यानी कि अपने छोटे भाई बहनों को देखना. बट वंस दे बिकम टीनेजर्स दे हैड मच मोर फ्रीडम. बट जब वो थोड़ा सा बड़ी हो जाती हैं तो उनको थोड़ा और फ्रीडम दी जाती है. लाइक पहले जो बॉयज़ हैं उनको तो पहले से ही स्टार्टिंग से ही जो हाउस होल्डिंग वर्क है उनको सीखना पड़ता है. बट द गर्ल्स आर हैविंग मच फ्रीडम देन द बॉयज़. आफ्टर द एज ऑफ 14 और सो गर्ल्स ऑल्सो वेंट ऑन फिशिंग ट्रिप्स. यानी कि जो गर्ल्स हैं वो भी फिशिंग ट्रिप्स पे जा सकती हैं, वर्क इन द प्लांटेशन वर्क में भी काम कर सकती हैं. सी स्टूडेंट्स, इट हैज़ रिटन हेयर दैट कुकिंग वॉज डन इन स्पेशल कुकिंग हाउसेज वेयर बॉयज़ वर सपोज टू डू मोस्ट ऑफ द वर्क वाइल गर्ल्स हेल्प्ड विद द प्रिपरेशन. तो यहाँ पर क्या दिया गया है कि जो बॉयज़ हैं उन्हें खाना बनाना पड़ता है, जब बड़े हो जाते हैं तो खाना बॉयज़ बनाते हैं. गर्ल्स का काम खाना बनाना नहीं होता है, बट वो खाना बनाने में बॉयज़ की हेल्प करती हैं. सो व्हाट वी हैव सीन हियर स्टूडेंट्स दैट द कंडीशन इन समोआ आइसलैंड द गर्ल्स कंडीशन इज़ लिटिल बिट बेटर दैन द बॉयज़. ओके, सो नाउ लेट्स सी वन मोर कंडीशन इज़ देयर. इट इज़ द सेकेंड केस स्टडी. Students, this case study is related to Madhya Pradesh in the 1960s. So, what is the condition as a male in Madhya Pradesh while they are growing up? So, students, let's see that in that case study, we can see in Madhya Pradesh that male persons are having opportunity to go to school. Even the girls are also having, but the condition is a little bit different. यहाँ पे condition उनकी क्या है? थोड़ी सी different है. As the boys schools had, in the boys school, they had a little freedom, but the girls are not having. यानी कि जो boys थे उनको थोड़ा freedom दी जाती थी,
बट गर्ल्स को कोई भी फ्रीडम नहीं दी जाती थी. एज़ यू कैन सी इन दैट एज़ दीज गर्ल्स दोज आर गोइंग टू स्कूल बट दे हैव टू डू दे हैव टू गो टू स्कूल क्राउडेड इन द नैरो स्ट्रीट. यानी कि वो भीड़ बना करके एक साथ बहुत सारी लड़कियाँ एज यू कैन सी राइट नाउ एज वेल. सो वाइल द गर्ल्स आर गोइंग एनी वेयर दे आर गोइंग इन अ ग्रुप नॉट सिंगल. ओके सो दे लुक्ड सो पर्पजफुल. यानी कि ऐसा लगता था कि उन वो सिर्फ अपने काम से ही काम रखती हैं. ओके एंड द कंडीशन ऑफ बॉयज़ इट इज़ लिटिल बिट डिफरेंट. जो बॉयज़ हैं उनकी कंडीशन लिटिल बिट क्या है, थोड़ी सी डिफरेंट है. दे कैन प्ले दे ट्राई आउट ट्रिक्स विद देयर बाइसिकल. वो यानी कि गेम भी खेल सकते हैं सड़कों पे, अपनी साइकिल पे बहुत सारे गेम्स खेल सकते हैं. बट फॉर द गर्ल्स द स्ट्रीट वॉज सिंपली अ प्लेस टू गेट स्ट्रेट होम. जहाँ पर के लड़कों के लिए सड़क पे खेलना आम बात थी, वहीं पर लड़कियों के लिए सड़क क्या है, सिर्फ घर आने जाने का एक रास्ता है. सो स्टूडेंट्स इफ़ यू हैव सीन दीज टू केस स्टडीज दैट यू कैन रियलाइज दैट देर आर मैनी डिफरेंसेस इन द कंडीशन ऑफ बॉयज़ एंड गर्ल्स. सो स्टूडेंट्स वट वी हैव सीन इन दीज टू केस स्टडीज, द केस is different in the different aspects. Like if we have seen the first one case study, in that Iceland the girls are having much freedom than the boys, and it was the era of 1920. And if you will see the 1960s case in India, Madhya Pradesh, the condition of boys is much better than the girls. Even the girls are not having any opportunity to do studies. जो गर्ल्स थी उनके पास पढ़ने के लिए कोई अपॉर्चुनिटीज़ नहीं थी. बट दोज गर्ल्स आर हैविंग अपॉर्चुनिटी, दे जस्ट हैव टू गो टू स्कूल ऑन अ स्ट्रेट वे एंड दे हैव टू कम बैक. यानी कि जिनको अपॉर्चुनिटी मिलती भी थी तो वो लोगों को सीधे स्कूल से सीधे घर आना होता था. ओके एंड द कंडीशन इज़ नॉट सो मच चेंज राइट नाउ एज वेल, बिकॉज इफ़ यू विल सी इन मैनी विलेजेस द कंडीशन इज सेम एज इन द कंडीशन इज सेम एज इट वॉज इन द प्रीवियस टाइम. Okay, so here what we can say, there are different type of discrimination, but in some areas it is not, but if you will see right now as well, it is same. So here one story students I am showing to you, through which you will become to know what are the mindsets of the male persons and how they are discriminating to the women's. Actually student, this is a story of a boy and his mother. So what he is thinking, because his mother is a housewife and his friend's mother is a working woman, so he is thinking a housewife is not doing anything at home, so he is just neglecting his mother's work. But when he is trying to do these work by his own with his father, so what happened? So let's see the story. So students, it's a story of a child that she is asking to her mother that took a holiday from her office because she want to take her mother with herself in her school excursion. ओके सो यहाँ पर जो गर्ल है वो अपनी मम्मी से ऑफिस से लीव लेने को कह रही है. सो वहाँ पर वो फिर अपनी मम्मी को क्या बोलती है, दैट हर फ्रेंड इज़ देयर दैट हिज नेम इज़ हरमीत. सो शी इज़ सेइंग दैट हरमीत्स मदर ऑलवेज कम फॉर एक्सकर्जन बिकॉज शी डजंट वर्क. तो वो क्या कहना चाहती है कि मम्मी जो मेरा फ्रेंड है हरमीत, उसकी मम्मी तो हमेशा एक्सकर्जन में आती है बिकॉज शी इज़ नॉट हैविंग एनी वर्क. बट As her mother has explained her beta that if his mother is not doing any job, that means not that she is not having any work, she is also doing householding work. Okay, so when they move to their friend's home, if you can see that at the Singh's house when they move there, so what happened, they were discussing about that one work only. So what happened, then they have decided that next day the Jaspreet is the Jaspreet
who is mother of Harmeet, that she got an idea that next day she will take a rest and Harmeet and his father will do the work. Okay, so what happened next day? Next day, if you will see, the next morning 7:30 a.m. While his father was going to office and the other things are there, they have not prepared the things that like breakfast, and they didn't get ready to their children's फॉर देयर स्कूल. यहाँ पर आप देखोगे कि बच्चे जो हैं उन्होंने टास्क तो ले लिया अपनी मम्मी से, बट पापा और उनके बच्चे दोनों ही घर का काम नहीं कर पाए बिकॉज दे आर नॉट हैबिचुअल ऑफ दैट वर्क बिकॉज ऑलवेज दैट जसप्रीत इज़ डूइंग ऑल द वर्क्स. सो वट हैपन दैट आफ्टर दैट. तो जब वहाँ पे देखते हैं कि जो स्कूल बस है बेटा, वो जब बच्चे को छोड़ने के लिए स्कूल के लिए जा रहे होते हैं तो स्कूल बस क्या हो जाती है, छुट्टी हो जा छूट जाती है उनसे. तो उसके बाद उनके फादर भी परेशान हो जाते हैं कि स्कूल बस तो छूट गई, अब वो बच्चों को अपनी गाड़ी से छोड़ रहे हैं. देन आफ्टर दैट व्हेन फादर वेंट टू ऑफिस, जब पापा ऑफिस चले जाते हैं, देन आफ्टर दैट ही केम टू होम वेरी टायर्ड. शाम को जब वो घर वापस आए तो बहुत ज़्यादा टायर्ड थे. तो बिकॉज दे टुक अ टास्क फ्रॉम जसप्रीत, सो दे हैव टू कम्प्लीट इट, बट इट वॉज नॉट कम्प्लीटेड. वाई? बिकॉज एज दे टुक अ चैलेंज, सो बिकॉज दैट इज़ नॉट देयर वर्क. ये उनका काम नहीं था, ये जसप्रीत का काम था, ना कि हरमीत और उसके फादर का. सो दे डिडंट कम्प्लीट दैट टास्क. सो एट लास्ट स्टूडेंट्स, यू कैन सी दैट व्हेन फादर केम टू होम, दैट ही हैज सीन, व्हाट ही हैज सीन, द होल हाउस इज़ लुकिंग लाइक सो मच मैसी. जो घर है बहुत ज़्यादा बिखरा हुआ है. ओके, एंड इवन हर वाइफ इज़ गिविंग हिम अ न्यू टास्क दैट ऑन दैट डे हिज चाचा जी एंड चाची जी आर कमिंग फॉर डिनर. सो स्टूडेंट्स, हेयर यू कैन सी एक छोटी सी स्टोरी है विच इज़ एक्सप्लेनिंग टू यू दैट एवरीबडीज वर्क इज़ इम्पॉर्टेंट, नीदर अ मैन नॉर अ वुमेन इज सो मच इम्पॉर्टेंट. All are equal and they all are having a value of their work. So students, have you seen in the storyboard that everybody's work is valuable? कोई भी जो person होता है उसका जो काम है, ऐसा नहीं है कि किसी का काम important नहीं है. If a woman is doing a householding works, that is not the meaning of that she is also important. Okay, she is also can be compared a working woman. Okay, so यहाँ पर हम क्या कह सकते हैं कि भले ही a female is a working or non-working, but the value is same. Because if a working woman is doing outside work, the non-working woman or a housewife is completing her householding works. तो यहाँ पर हम क्या कह सकते हैं कि एक विमेन जो है, अगर वो बाहर के काम कर रही है तो ऐसे ही वो घर के भी काम करती है. एंड एवरी वर्क इज़ इम्पॉर्टेंट. जैसे कि अगर आपकी मम्मी आपको स्कूल जाने के लिए रेडी ना करे या फिर आपको ब्रेकफास्ट बना करके ना दे तो क्या होगा? यस, तो यही चीज़ है. दैट इज़ द सेम वे द स्टोरी इज सेइंग दैट एवरीबडीज वर्क इज़ इम्पॉर्टेंट. सो स्टूडेंट, इन आवर नेक्स्ट पार्ट ऑफ वीडियो वी विल सी मोर थिंग अबाउट द चैप्टर. सो कीप वॉचिंग SST Zone.